home. Okay, today in class, thought of the day is save water. So my dear children, don't waste water, save water. So today we'll do sound of UB, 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 UB. Say with me, UB, Up. UB sound. Okay, so let's continue with it. Up sound first. Wow, what they are doing? Wow, they are playing in water. But the water is in tub. So the first word of up sound is tub. Say with me, tub. We take bath in tub, है ना? So tub. My dear children, keep practicing. With the practice only you will learn. So say tub. Wow, what a beautiful cub. Second word is cub. Say cub. Who is cub? Cub is the young one of lion, right? So cub is sleeping. Wow, cub is sleeping. So cubs are very sweet, है ना? Cubs are very sweet. Cubs are similar to cats, है ना? एक ही फैमिली होती है इनकी. कितने सिमिलर होते हैं ना? छोटे छोटे क्यूट क्यूट कब. ओके, नाउ रब. इरेज करते हैं आप, रब करते हैं. पेंसिल्स जब लिखते हैं कुछ इरेज करना होता है तो आप रबर इरेजर से रब करते हैं, राइट? एंड रब अपने हैंड्स देखिए. ये हमारा स्वीट सा कार्टून है. ये क्या कर रहा है? अपने हैंड रब कर रहा है, मतलब रगड़ रहा है. तो थर्ड वर्ड इज रब. से रब, राइट? रब होता है रगड़ना. सो दिस स्वीट कार्टून इज रबिंग हिज हैंड्स, राइट? नाउ नेक्स्ट, डब. DUB, डब. से डब. द अब, डब. सो डब इज लाइक, जैसे बेसिकली यू नो दैट डोरेमोन इज अ Japanese cartoon character, cartoon movie, but it comes to you in Hindi or in English. तो वो कैसे होती है? बेसिकली वो क्या होती है? जापनीज़ में होती है, बट उसको लैंग्वेज डब कर देते हैं, मतलब उसके ऊपर दूसरी लैंग्वेज की रिकॉर्डिंग कर देते हैं, ठीक है? जैसे इंग्लिश में या हिंदी में. तो डब होता है कि जब हम किसी और लैंग्वेज में उसको रिकॉर्ड कर देते हैं समझने के लिए, बिकॉज जापनीज़ हमें नहीं आती. सो डोरेमोन इज़ डब्ड इन इंग्लिश और डोरेमोन इज़ डब्ड इन हिंदी, है ना? यू गेटिंग मी? स्नब. स्नब इज़ लाइक इग्नोरिंग, है ना? जैसे हम किसी को इग्नोर करते हैं. Snubbing. Huh? Ria snubbed me in front of her friends. मतलब रिया ने अपने फ्रेंड्स के सामने मुझे इग्नोर किया, स्नब किया. सो द वर्ड इज स्नब. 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 से विद मी, स्नब. गुड, यू आर अंडरस्टैंडिंग. हाँ, नेक्स्ट वर्ड इज CLUB, क्लब. अब हमारा एज इट इज़ है. CL इज क्लब. क्लब क्या होता है? स्पोर्ट्स क्लब भी हो सकता है, म्यूज़िकल क्लब भी हो सकता है. आपकी MI क्लब एक्टिविटी होती है ना. सो क्लब इज़ अ प्लेस वेयर वी डांस. सो वी नॉर्मली गो टू क्लब टू प्ले, है ना? सो क्लब. हेयर दिस मैन इज डांसिंग इन द क्लब, राइट? सो क्लब. सब. सब क्या होता है? सब सैंडविच होते हैं ना. सबवे के सैंडविच होते हैं. सो सब. ओके, सो SUB, सब. से विद मी, सब. सब इज़ काइंड ऑफ ब्रेड जिसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स, सॉसेस, जो भी हमें लगाना होता है, काइंड ऑफ दैट. Now next sound is unsound. UN. Say with me, unsound. Unsound. Now we are moving forward to unsound. UN sound. अब देखते हैं अन से क्या होता है. वाओ, क्या आ गया ये.
माई गॉड, समथिंग वेरी टेस्टी. बन है ना, BUN, बन. B की sound is clear to you and we are doing this sound UN. So makes bun. बन. तो बन क्या होता है? बन होता है जैसे बर्गर के लिए यूज़ करते हैं या हम ऐसे ही उसको खा लेते हैं. सो आई लाइक बंस या आई ईट व्हीट बंस. मैदा बंस भी होते हैं, वाइट फ्लोर बंस भी होते हैं और व्हीट बंस भी होते हैं. सो आई लाइक टू ईट व्हीट बंस. ओके, नाउ गन. You everybody knows, huh? Gun. G की sound is G or UN. Gun. So here the soldier is using gun. So gun is used for protection. हमारी रक्षा के लिए यूज करते हैं ना. So gun. Wow, what this man is doing is running, right? So the next word is run. Run. Run मतलब भागना. So when I am in haste, I used to run. है ना, जब मुझे जल्दी होती है तो मैं भागती हूँ. तो या वी शुड रन इन मॉर्निंग टू कीप योर सेल्फ, टू कीप आवर सेल्फ फिट. अपने आप को फिट रखने के लिए हमें भागना चाहिए. ओके, मम्मा कहती है ना, भागो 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 भागो. वाओ, फन. फन. फन तो वी ऑल हैव फन ना. सो मच फन. कितना फन करते हैं ना हम. मज़े करते हैं, जोक्स सुनाते हैं. हाउ वी डू, जोक्स सुनाते हैं, खेलते हैं और वी टॉक, वी स्माइल. सो फन. यू आर मिसिंग द फन, मीटिंग योर फ्रेंड्स इन स्कूल, राइट. फन मिस कर रहे हो ना, बट अपने फ्रेंड्स से स्कूल में मिल नहीं पा रहे हो, पर हम जूम मीटिंग में मिलते हैं ना. सो वी हैव लॉट्स ऑफ फन. नन. NUN, none. Say with me, none. NUN, none. नन क्या होते हैं? जो चर्च में होती हैं. फादर होते हैं और नन होती हैं. नन चर्च में ही रहती हैं और लोगों के लिए प्रे करती हैं, लोगों को हेल्प करती हैं विदाउट एनी इंटरेस्ट. नन बहुत अच्छी होती हैं, सबकी हेल्प करती हैं और चर्च में रहती हैं. ठीक है. सो आई रिस्पेक्ट नन या नन प्रेज फॉर मी. नन ने मेरे लिए प्रे किया. ओके, सो दिस यू नो ऑल. सन, SUN, sun. सूरज. सो सन गिव्स अस heat and light. I hope you understand both the sounds now. You please practice at home. See you in the next class. Bye bye.